किशन एक गरीब किसान था। उसकी सबसे बड़ी सहारा उसकी गाय गौरी थी। गौरी के दूध से ही उसका घर चलता था। किशन उसे बेटी की तरह प्यार करता था। एक साल गांव में भयंकर सूखा पड़ गया। खेत सूख गए और चारे की कमी हो गई। किशन कई दिनों तक आधा भूखा रहकर भी गौरी को खिलाता रहा। धीरे धीरे गौरी का दम तोड़ गए। इलाज के वो गौरी ने दम तोड़ दिया था। इलाज के लिए पैसे नहीं थे। एक ठंडी सुबह गौरी ने दम। एक गरीब किसान था। उसकी सबसे